हेलो गाइस, देखो हमारे पास कितना सारा टॉय है। वाह, नाइस। उई, ये क्या है? डोरेमोन। वाह, गाड़ी भी है छोटा। वाह, कंस्ट्रक्शन व्हीकल। ये तो एलिफेंट है। छोटा बड़ा डम्फर। नाइस। वाह, कितना अच्छा लग रहा है ये क्या है? जंगल सफारी। वाह दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज इन सभी का हम अनबॉक्सिंग करके देखेंगे और आपको दिखाएंगे कौन सा व्हीकल्स कैसे चलता है। वाह दोस्तों, सबसे पहले नंबर लेते हैं हम डोरेमोन का। इसका अनबॉक्सिंग करके देखते हैं और आपको दिखाते हैं ये कैसे चलेगा। भाई खुल जाओ खुल जाओ, पॉलीथीन निकलो, फिर इसको दिखाते हैं आपको। वाह, देखो दोस्तों। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। डुम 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 करने लग रहा है। वाह, और नेक्स्ट नंबर किसका है? नेक्स्ट नंबर लेते हैं छोटी वाली टॉय कार का। वाह गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आपके लिए हम डेली नई नई वीडियो लाते रहते हैं। वाह, इन कार को निकाल के दिखाते हैं आपको कितनी स्पीड में चलती हैं ये। मुझे लगता है ये पुश करने वाली गाड़ी है, पुश करके चलेंगी ये। वाह दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। वाह, डोरेमोन को उठा के रख देते हैं, अब इन गाड़ियों को चलाएंगे। देखते हैं ये कैसे नो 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 नो, ये क्या कर रहे हो भाई? वाह, नाइस। देखो दोस्तों, कितनी अच्छी लग रही हैं ये। ओ भाई, ये तो बहुत धीरे धीरे चल रहा है। अब किसका नंबर है? वाह, कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स। अब इनको अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते हैं। कितना है इसमें? 6 पीस है। देखो इसमें सब कुछ है, जेसीबी, रोलर, डम्फर। वाह, देखो दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। अब इन सभी को एक एक करके आपको चला के दिखाते हैं। वाह, सबसे पहले डम्फर को चलाते हैं। वाह, ओ ये तो खुलता भी है। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। वाह, रोड रोलर। देखो कितना अच्छा लग रहा है। नाइस। नो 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 भाई, ये तो टूट जाएगा आराम से। आप मुझे तोड़ोगे क्या? आराम से आराम से। वाह, कितना छोटा है ये। ओ जेसीबी, देखो दोस्तों कितना छोटा जेसीबी है। वाह दोस्तों, एक काम कर, गाइस अब देखते हैं नेक्स्ट किसका नंबर है। वाह, एलिफेंट। एलिफेंट को चला के देखते हैं। वाह, देखो कितना अच्छा लग रहा है, कितना अच्छा कलर है इसका। वाह दोस्तों, नाइस। वाह, ओ नो, डोरेमोन को भी रख दिया। देखो दोनों कितने अच्छे लग रहे हैं बजाते हुए। वाह दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। अब इन सभी को हटा के और नेक्स्ट अनबॉक्सिंग करते हैं। अब किसका अनबॉक्सिंग करें? आप बताओ किसका करें? डम्फर का करते हैं। वाह, इस वाले डम्फर का करते हैं, छोटे वाले का। वाह, देखो कितना प्यारा लग रहा है। देखो दोस्तों, इसका कलर भी कितना अच्छा है। वाह, ये सेम मॉडल है जो बड़े वाले ट्रक होते हैं, उनका ही सेम मॉडल है। वाह दोस्तों, देखो कितना अच्छा लग रहा है। आपको भी ये सभी टॉय चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जल्दी से सब्सक्राइब करो सभी लोग। वाह, देखो कितना प्यारा लग रहा है। इसको चला के देखते हैं। वाह, चलाते हैं। देखो इस पे अमेरिकन भी लिखा हुआ है। कितना अच्छा लग रहा है। वाह, एक काम करते हैं, इसमें सभी छोटे वाले व्हीकल्स को लोड करते हैं। सबसे पहले डम्फर। वाह, डम्फर को रखते हैं यहाँ पे, उसका रोलर को रखते हैं। अब इसको रखते हैं कंक्रीट वाले को। वाह, जेसीबी टूट जाएगा भाई ये तो। इसको आगे रखते हैं, इसको भी ऊपर रखते हैं। वाह, लेके चलते हैं अब इसको आगे। देखो दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। नाइस। वाह, उई, ये क्या है? ये तो सुपर कार है। सुपर कार का अनबॉक्सिंग करते हैं। देखो कितना अच्छा लग रहा है सुपर कार। इसकी खिड़कियां भी खुल जाती हैं दोस्तों, आपको खोल के दिखाएंगे अभी। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। नो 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 भाई, नहीं ऐसे तो टूट जाएगा। आराम से करो, आराम से। वाह, देखो दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है। नाइस। चलाते हैं अब इसको, सुपर कार को। वाह, देखो कितना अच्छा चल रहा है ये। अब नेक्स्ट किसका नंबर है? अब नेक्स्ट नंबर है इसका ऑयल टैंकर का। वाह, इसमें लिखा हुआ है कैस्ट्रॉल। कैस्ट्रॉल ऑयल टैंकर। वाह दोस्तों, ये पेट्रोल लेने जाता है। जल्दी इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर देखते हैं इसमें पेट्रोल आता है या नहीं आता। वाह दोस्तों, देखो कितना अच्छा लग रहा है। नाइस। देखो कितना प्यारा कलर है इसका। वाह, अमेजिंग।
दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, हम आपके लिए डेली नया नया वीडियो लाते हैं।